हेलो मेरे टेक्नीशियन भाइयों, आइए देखते हैं सरफ के पानी से कैसे लीक चेक करते हैं। देखिए, सरफ का पानी डालने के बाद में लीकेज सामने आ रही है, बबल्स बनते दिख रहे हैं। देखिए फिर से पानी डाल रहे हैं। जी देखिएगा, एक ही कॉइल में कम से कम 7 से 8 काफ़ी कॉइल को रिपेयर करना पड़ेगा। चलिए मैं इसको रिपेयर करता हूँ।